जब भी कभी मन उदास हो ना, तो ये सोचना, हमारे सर पर छत है, शरीर स्वस्थ है, खाने को ताज़ा रोटी है, पहनने को नए कपड़े हैं, हम चल सकते हैं, हम बोल सकते हैं, हम खा सकते हैं। यानी हमारे पास वो सब है जिसकी कुछ लोग सिर्फ कल्पना करते हैं। यकीन मानिए, ये सोचकर आपकी सारी शिकायतें धन्यवाद में बदल जाएंगी।